नमस्कार, मैं दिव्य उपचार संस्थान मथुरा क्लिनिक से डॉक्टर संतोष। ये मेरे पास पेशेंट आए हैं जगवीर सिंह। ये सांस ले नहीं पाते थे, तो डेली इनको एलोपैथिक मेडिसिन यूज करनी पड़ती थी और ये इनको लगभग 5 से 6 साल से परेशान से अपनी बीमारी से। तो साथ में इनको कुछ पेट की समस्या भी रहती थी, जैसे पेट में इनको गैस बनना, पेट साफ नहीं रहता था, शरीर में कमजोरी थकावट रहती थी, इनको कमर में दर्द रहता था, ठीक है। और इस तरह की इनको काफ़ी सारी समस्या रहती थी। तो पेशेंट मेरे यहाँ से 1 महीने लास्ट मंथ मेरे यहाँ से दवा दिया था, उसने नवंबर को दवा लेके गए थे ये। तो अभी इनको 1 महीना हुआ है दवा खाते हुए और लगभग ये 90 से 95% तक आराम बता रहे हैं मरीज और इनको काफ़ी कुछ फायदा हुआ है और ये अभी एकदम स्वस्थ हैं और बहुत खुश हैं मरीज इलाज लेने से और ये पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं लगभग। तो अभी ये मेरे पास आए हैं, तो कुछ थोड़ा सा मेडिसिन को मैं कंटिन्यू रखूंगा जिससे इनकी समस्या बिल्कुल जड़ से ठीक हो और बिल्कुल भी थोड़ा बहुत रह गया 2-4% वो भी इनका ठीक हो जाए पूरी तरह से। तो अभी हम मरीज से पूछेंगे, वो अपनी थोड़ा बीमारी के बारे में डिटेल से आपको बताएंगे। जी, मैं 16 नवंबर को दवा ले गया था, तो मेरे काफ़ी 8 दिन तो मुझे फायदा नहीं हुआ। मैंने समझा कि फायदा नहीं होगा और 8 दिन के बाद मुझे लगातार फायदा होता चला गया और अब मुझे कहीं 5% ही मतलब परेशानी है, बाकी सही है। कहूँगा कि आप वहाँ से दवा लाएं और काफ़ी फायदा होता है और जड़ से ही बीमारी खत्म होती है। तो देर ना करें, नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर अभी ऑर्डर करें या आप हमारी वेबसाइट पर जाकर भी इसे मंगवा सकते हैं या आचार्य मनीष जी के पूरे भारतवर्ष में फैले 100 से अधिक आयुर्वेद केंद्रों पर आकर आप अपनी बीमारी के होने का कारण जानकर उसका समाधान पा सकते हैं।